हेलो किड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं बर्ड्स नेम, पक्षियों का नाम। तो चलो किड्स स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले जानेंगे अपने कलर्स का नाम। ये है ब्लू कलर, ब्लैक कलर, पिंक कलर, स्काई ब्लू कलर, ब्राउन कलर, लाइट ग्रीन कलर, ऑरेंज कलर। ईगल, ई ए जी एल ई, ईगल मीन्स गरुड़। पैरोट, पी ए डबल आर ओ टी, पैरोट मीन्स तोता। पिजन, पी आई जी ई ओ एन, पिजन मीन्स कबूतर। क्रो, सी आर ओ डब्ल्यू, क्रो मीन्स कौवा। आउल, ओ डब्ल्यू एल, आउल मीन्स उल्लू। ईगल मीन्स गरुड़, पैरोट मीन्स तोता, पिजन मीन्स कबूतर, क्रो मीन्स कौवा, आउल मीन्स उल्लू।